गुड इवनिंग गाइस। तो वेलकम टू लाइफ ऑफ नायशा चैनल। तो जैसा कि आपको पता है ठंड बहुत ज़्यादा है यहाँ, और आपको पता है कि नायशा की भी तबीयत ठीक नहीं थी। तो आज नायशा का ये फीवर जब से हुआ है, आज इसका ये 4th डे है। फीवर कम हो चुका है बट खांसी और सर्दी है इसको, और इसके होते होते इसकी मम्मा को भी हो गया है। आप लोग को आवाज़ से समझ में आ रहा होगा। तो अभी जस्ट नायशा फीड की है, उसके बाद अभी हम लोग 20 मिनट के बाद इसको दवा देंगे। अब देख सकते हैं इसके आइज़ भी पूरे, आइज़ में भी पूरा पानी है, पूरा अच्छा खासा इसको ठंड लगा हुआ है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि जब बच्चों के दांत जब बाहर आते हैं तो उस वक्त ये फीवर और कोल्ड एंड कफ आता है या नहीं, क्योंकि मे बी ये इसके दांत निकलने की वजह से भी इसको फीवर आ सकता है, ऐसा मैंने सुना है। और ऐसे तो ठंड बहुत ज़्यादा है, तो ठंड से आई थिंक इसको फीवर लगा है। बट फीवर ठीक है, कंप्लीट है, अच्छा है। बट इसको खांसी है, सर्दी है, फेस भी कैसा सूज गया बेटू नायशु। और नायशा तो अब पलटना भी सीख गई है, ये पूरा ट्राई कर रही है। आपको कैसा लग रहा है बेबी? फीलिंग गुड? फीलिंग गुड? गुड गुड गुड। नायशा को प्लीज़ ढेर सारा प्यार दीजिए, इसके चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नायशा अभी बहुत छोटी है, इसलिए अभी हम लोग इसके चैनल को हैंडल कर रहे हैं। इंशाल्लाह जब ये थोड़ी समझदार हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, तब ये खुद से सब कुछ अपना हैंडल करेगी, और हम इसके एक एक डेवलपमेंट को, हर एक चीज़ को इस वीडियो पे लाते रहेंगे, ताकि आप लोग इसको ग्रोथ को एंजॉय कीजिए और अपना प्यार इसे ज़रूर देते रहिएगा। तो मिलते हैं बाद में नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल नायशा के लिए प्रे कीजिए कि ये जल्द से जल्द ठीक हो जाए। बेबी बेबी, ओके, बाय बाय।